सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज के वीडियो में मैं फ्रेडो 8 इंच सबवूफर का साउंड टेस्ट करने वाला हूं। इस वाले सबवूफर का रिव्यू मैं पहले कर चुका हूं। अगर आपको देखना हो तो मेरे चैनल पे वीडियो अवेलेबल है, आप चाहो तो देख सकते हो। तो आज मैं सिर्फ इसका साउंड टेस्ट ही करूँगा। और इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो सेटअप है ये मैंने पहले वाले वीडियो में दिखा चुका हूं। तो ये सेटअप के बारे में अगर जानना है तो आप पहले वाला वीडियो देख लीजिए। आज मैं सिर्फ इसका साउंड टेस्ट करूँगा। और पहले तो मैं इसको ऐसे दिखाऊंगा आप लोगों को, उसके बाद इसको इंक्लोज़र में डाल के इसका साउंड भी आप लोगों को दिखा दूंगा। तो आप लोग हेडफोन ज़रूर यूज़ करना, तो उससे क्या होगा, आप लोगों को साउंड का सही आइडिया हो जाएगा। सबवूफर को एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट कर लिया है। तो चलिए अभी इसका वॉल्यूम थोड़ा हाई करते हैं और उसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो आप लोग देख ही सकते हो, इसका वाइब्रेशन बहुत ही अच्छा है। इसका जो बेस है, इसका जो पंच है वो भी बहुत अच्छा है। तो मैंने वॉल्यूम पूरा हाई भी नहीं किया था, उसके बावजूद इसका बेस जो है बहुत ही अच्छा आ रहा था। इसका पंच बहुत ही अच्छा आ रहा था और इसका जो वाइब्रेशन है वो भी बहुत अच्छा था और इसका साउंड भी बहुत ही क्लियर है। तो चलिए अभी इसको इंक्लोज़र में डालते हैं और इंक्लोज़र में डालने के बाद इसका साउंड चेक करते हैं। तो मैंने सबवूफर को इंक्लोज़र के अंदर डाल दिया है और अभी करेंगे इसका साउंड टेस्ट। और आप लोग हेडफोन ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, तो इसका साउंड आप लोग अच्छे से समझ पाओगे। तो आप लोग देख ही सकते हो, इसका जो वाइब्रेशन है बहुत ही ज़्यादा है। तो आई होप आप लोगों को एक आइडिया हो चुका है कि इसका साउंड कैसा है। और फ्रेडो ये एक अच्छी कंपनी है और अगर आप लोग इसका सबवूफर ख़रीदना चाहते हो तो ख़रीद सकते हो, अच्छा है। तो फ़िलहाल आज के लिए इतना ही। देखते रहे मेरे चैनल को, और आगे मैं ये जो इंक्लोज़र है, इस वाले इंक्लोज़र का वीडियो भी मैं आगे लाऊँगा। तो तब तक के लिए देखते रहे मेरे चैनल को।